الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر؟ وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عزیز طلبہ و طالبات، قرآن و سنت کا علم حاصل کرنا یہ ہر مسلمان مرد اور عورت پر ضروری ہے. قرآن و سنت کی زبان چونکہ عربی ہے، عربی زبان کو سمجھنے کے لیے علماء کرام نے، ماہر فن احباب نے بعض قواعد وغیرہ بنائے ہیں، جن کو پڑھ لینے اور سمجھ لینے کے ساتھ عربی زبان کا بولنا سمجھنا آسان ہو جاتا ہے اور نتیجتاً قرآن و سنت کا صحیح فہم انسان حاصل کر سکتا ہے. اسی سلسلہ کی ایک کڑی ہے ابواب الصرف، جس طرح آپ قواعد الصرف پڑھتے ہیں، جس میں صرف کے قواعد ہیں، تو ابواب الصرف میں صرف کے ابواب ہیں. یوں تو آپ دیکھیں ابواب جو ہے یہ باب ان کی جمع ہے، باب ان دروازے کو کہتے ہیں اور ابواب اس کی جمع ہے ابواب الصرف. تو گویا اس میں، یہاں آپ دیکھیے، اہم فنی اصطلاحات، تمرینات، قواعد تعلیل اور مصادر و معانی سے مزین، مکمل و مفصل گردانوں پر مشتمل ایک منفرد کتاب. تو اس میں بنیادی طور پر آپ سیکھیں گے ایک لفظ کو مختلف گردانوں میں استعمال کرنا، مختلف الفاظ میں اس کو استعمال کرنا. جیسے اردو زبان آپ بولتے ہیں، اس کے اندر بھی گردانیں ہوتی ہیں، وہ آیا، وہ آئے، میں آیا، تم آئے یا ہم آئے، تو یہ چھ سے یہ ہوتے ہیں، وہ آیا، وہ آئے، میں آیا، تم آئے، میں آیا اور ہم آئے. تو اس طرح کر کے فارسی کے اندر بھی ہر زبان میں کوئی نہ کوئی گردانیں ہوتی ہیں تاکہ بات کو سمجھا جا سکے. لیکن عربی زبان کے بارے آپ سمجھیے کہ یہ عربی زبان فصیح زبان ہے، بہت زیادہ فصیح زبان ہے یہ، اس کے اندر فصاحت اور بلاغت بہت زیادہ ہے. اس اعتبار سے اس میں گردان کے جو سیگے ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں، جس کے اندر معنی اور اسی کے ساتھ ساتھ مذکر اور مونث کا خیال، پھر اسی طرح زمانے کا خیال وغیرہ بھی کیا جاتا ہے. میرے خیال میں ہم آغاز کرتے ہیں آگے، تاکہ بات جو ہے وہ مزید آپ کے سامنے انشاءاللہ نکھر کر آئے. تو یہ مختلف اس کے ابواب ہیں. ابواب صحیح، اس میں سالم کے ابواب ہیں جو 22 ہیں، اسی طرح مضاعف کے ابواب ہیں جو 14 ہیں، محموز الفاء، پھر یہ محبوز ہے، آگے محموز کی تین قسمیں بن جاتی ہیں، آپ نے پڑھی ہیں ساری، محموز الفاء، محموز العین اور محموز اللام. محموز الفاء کے 13 ابواب ہیں، محموز العین کے 13 ہیں، اسی طرح محموز اللام کے 14 ابواب ہیں. تو ابواب صحیح میں آگے ہم پڑھیں گے سالم کے ابواب. تو ابواب سالم میں آگے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، صرف صغیر، فعل ثلاثی مجرد، سالم اسباب فعل یفعل. تو سب سے پہلے تو آپ نے یہ نام یاد کرنا ہے سارا، اس کو اچھے سے آپ یاد کریں گے، صرف صغیر، فعل ثلاثی مجرد، سالم اسباب فعل یفعل. اس کو آپ تین تین مرتبہ دہرائیں گے، انشاءاللہ یاد ہو جائے گا. تو اس سبق میں آپ نے سمجھنا ہے کہ زیادہ تعلق یہاں سمجھنے کا نہیں ہے، بلکہ یہاں صرف یاد کرنے کا ہے.
और अबवाब सरफ के हवाले से ये याद रखें कि बेशुमार तलबा तालिबात ऐसे हैं कि जो अबवाब सरफ से बहुत ज़्यादा दूर रहने की कोशिश करते हैं और समझते हैं कि ये किताब बहुत ज़्यादा मुश्किल है, जबकि ऐसा नहीं। ये आपने एक बाब याद कर लिया, एक बाब याद कर लिया तो छः बाब आपको वैसे याद हो जाएंगे, और अगर छः बाब याद हो गए हैं ना तो आगे इंशाल्लाह सारी अबवाब सरफ याद करना ये बहुत ज़्यादा मुश्किल काम आपके लिए नहीं होगा। तो सबसे पहले तो आपने ये नाम याद करना है, सरफे सगीर, सरफे सगीर, इसको तीन तीन चार चार बार आप पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा। फेले खुलाफी मुजर्रद, सरफे सगीर, फेले खुलाफी मुजर्रद, इसको पाँच छः मरतबा दोहरा लें, सरफे सगीर, फेले खुलाफी मुजर्रद। फिर आगे सालम अजबाब फ़ाला यफ़ौलु, सालम अजबाब फ़ाला यफ़ौलु, फिर इसको इकट्ठा पढ़ लें, सरफ़ सगीर, फ़ेल सुलाफ़ी मुजर्रद, सालम अजबाब फ़ाला यफ़ौलु। आगे जो तीन लफ्ज़ आपको नीचे नज़र आ रहे हैं, मसदर, इसी तरह मादा और माना, ये भी आपने साथ याद रखना है। नसरुन और मादा, नून सादरा, माना मदद करना। तो ये आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल सीगे नज़र आ रहे हैं सामने, बहुत लंबी चौड़ी इबारत नज़र आ रही है, इसलिए हम यहाँ से आगाज़ नहीं करेंगे। आपकी आसानी के लिए हम चलते हैं सरफ़े कबीर की तरफ। सरफ़े कबीर में फ़ेले माजी है और फ़ेले मुजारे है। तो सबसे पहले जो हमने चीज़ याद करनी है ना, वो अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुश रखे, वो हमने इसमें फेल माजी का जो है ना मारूफ, फेल माजी मारूफ, ये हमने सबसे पहले याद करनी। याद करने का तरीका क्या है? अच्छा, ये एक गर्दान आपको याद होगी ना तो ये इंशाल्लाह तीन गर्दानें वैसे याद हो जाएंगी। बहुत ज्यादा आसान भी है और मुख्तसर भी है इंशाल्लाह। सबसे पहले आपने ये तीन अल्फाज याद करने हैं, नसरा नसरा नसरु, नसरा नसरा नसरु, नसरा नसरा नसरु, इसको तीन मरतबा या पांच मरतबा या हद आप सात मरतबा पढ़ेंगे तो ये तीन सीगे आपको याद हो जाएंगे इंशाल्लाह। इसके बाद फिर आगे नसरत नसरता नसरना, ये तीन सीगे आपने याद करने हैं, इनको भी दोहरा लें, नसरत नसरता नसरना, नसरत नसरता नसरना। फिर आगे तीन सीगे आपने याद करने हैं, उसके बाद फिर तीन सीगे हैं और फिर आखिर में दो सीगे हैं। हम तो इसको जब पढ़ते थे तब हाथ की उंगलियों पर इसको गिन लेते थे, जो खिंसर है, सबसे छोटी उंगली जिसको कहा जाता है उसे खिंसर कहते हैं अरबी जुबान में। तो खिंसर में ये आ जाएंगे तीन पहले सीगे, उसके साथ वाली जो उंगली होती है उसको बिनसर कहते हैं, बिनसर में अगले तीन आ जाएंगे, इसी तरह दरमियान वाली जो उंगली होती है इसको वुस्ता कहा जाता है, दरमियान वाली, तो दरमियान वाली में ये आ जाएंगे, इसी तरह उसके साथ जो सबाबा है जिसको लोग शहादत की उंगली कहते हैं उसमें ये तीन आ जाएंगे, तीन तीन पोरे बनाए हैं ना अल्लाह ताला ने। फिर इबहाम कहा जाता है अंगूठे को, तो इबहाम में चूंकि दो पोरे होते हैं अंदाजन, दो ही होते हैं ना, तो ये दो सीगे वहां आ जाएंगे। तो इसका अगर आप नक्शा बना लें, यानी कापी पर या किसी सफ़े पर एक मरतबा नक्शा बना लें और उसमें ये उंगलियों के तीन तीन पोरे बना लें, हर हर पोरे में ये एक एक आप सीगा लिखते जाएं, ये इंशाल्लाह याद हो जाएगा। नसरा नसरा नसरु, नसरत नसरता नसरना, तीन पहले याद हमने किए, तीन बाद में किए, फिर इन तीनों को इकट्ठा कर लें तो ये छः सीगे बन जाएंगे, छः को दोहराते जाएं, बार बार दोहराते जाएं, नसरा नसरा नसरु, नसरत नसरता नसरना, वक्फ करने वक्फ भी कर लें तीन के बाद, नसरा नसरा नसरु, नसरत नसरता नसरना। इसके बाद अगले तीन आप याद करेंगे, नसरत नसरतुमा, नसरत नसरतुमा नसरतुम, नसरत नसरतुमा नसरतुम, नसरत नसरतुमा नसरतुम। उसके बाद नसरती नसरतुमा नसरतुन्ना, नसरती नसरतुमा नसरतुन्ना, इसको याद कर लें। फिर इन छः जो है इसको मिला लें, नसरत नसरतुमा नसरतुम, नसरती नसरतुमा नसरतुन्ना, फिर बाद वाले दो इनको अलग इकट्ठा कर लें, नसरतु नसरना, नसरतु नसरना, फिर सारी गर्दान इसी तरह आप याद करें, नसर नसरा नसरु, नसरत नसरता नसरना, नसरत नसरतुमा नसरतुम, नसरती नसरतुमा नसरतुन, नसरतु नसरना। ये जो सीगे बने हैं ये आपने इंशाल्लाह याद करने हैं। तो
थोड़ा सा जो है ना इसका अगर हम तर्जमा भी देख लें ताकि बात थोड़ी समझ भी आ जाए। नसरा ये वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है। ये सारी तफसील आप इंशाल्लाह कवायद सरफ में पढ़ रहे हैं, यहाँ सिर्फ आपको मैं सिर्फ एक गर्दान के बारे में बताऊंगा। नसरा का मतलब है उस एक मर्द ने मदद की, नसरा उस एक मर्द ने मदद की, नसरा उन दो मर्दों ने मदद की, नसरू उन तीन मर्दों ने या ज्यादा मर्दों ने मदद की। तो ये हैं मुज़क्कर गायब के सीगे, इनको कहा जाएगा मुज़क्कर मुज़क्कर गायब के सीगे हैं ये। उसके बाद ये तीन जो सीगे हैं नसरत नसरता नसरना, इसका मतलब भी यही है। यहाँ हमने एक मर्द कहा था ना नसरत, ये ता मुअन्नस की अलामत है, तो इसका मतलब होगा उस एक औरत ने मदद की, नसरता उन दो औरतों ने मदद की, नसरना उन ज्यादा औरतों ने मदद की। इसको क्या कहेंगे आप? मुअन्नस गायब। ये तीन सीगे मुअन्नस गायब के हो गए। इसी तरह फिर आगे नसरता नसरतुमा नसरतुम। नसरता का मतलब है तू एक मर्द ने मदद की, यानी ये मुखातब का सीगा हो गया। इसको कह लें आप ये तीन सीगे हो जाएंगे मुज़क्कर के हैं, मुज़क्कर मुखातब। नसरता तू एक मर्द ने मदद की, नसरतुमा तुम दो मर्दों ने मदद की, नसरतुम तुम ज्यादा मर्दों ने मदद की। अच्छा जी, उसके बाद है नसरती नसरतुमा नसरतुन्ना। तो ये जो है ये मुअन्नस मुखातब है, नसरती तू एक औरत ने मदद की, नसरतुमा तुम दो औरतों ने मदद की, नसरतुन्ना तुम ज्यादा औरतों ने मदद की। फिर आगे जो आखिर में दो सीगे आपको नजर आ रहे हैं नसर तो नसर ना, इनको कहा जाता है मुतकल्लिम के सीगे। पहला जो है वो वाहिद मुतकल्लिम है और दूसरा जो है वो तस्निया जमा मुतकल्लिम है। तो नसर तुम्हें है मैं एक मर्द ने मदद की, और इसके अंदर औरत का माना भी मौजूद है मैं एक औरत ने मदद की। इसी तरह नसर ना में तस्निया मुजक्कर भी है और तस्निया मुअन्नस भी है, जमा मुजक्कर भी है और जमा मुअन्नस भी है। क्या मतलब? नसर ना हम दो मर्दों ने मदद की, नसर ना हम दो औरतों ने मदद की, नसर ना हम ज्यादा मर्दों ने मदद की, नसर ना हम ज्यादा औरतों ने मदद की। तो ये सारा जो है इसका थोड़ी सी इसकी तफसील है, तो ये भी आपने याद रखनी है। असल चीज यहाँ पढ़ने वाली ये है कि इस गर्दान को आपने बस, इसको आम अल्फाज में कहें तो कहते हैं रट्टा लगाना है, इसको तोते की तरह बस याद करना। ये सारी गर्दान याद हो, नसरा नसरा नसरु नसरत नसरता नसरना नसरता नसरतुमा नसरतुम नसरती नसरतुमा नसरतुन्ना नसरतु नसरना। ये आपने जब मारूफ के सीए याद कर लिए ना, आपको साथ ही मजहूल के भी याद हो जाएंगे इंशाल्लाह। कैसे? नसरा है, नसरा से नुसीरा कर दिया गया, यहां सिर्फ लिखकर मैं आपको बता रहा हूं, बाकी कवायद सरफ में आप इसका असल जो कायदा है वो पढ़ेंगे। नसरा इसको हमने पेश में बदल देना है, और ये जो आइन कलमा है इसको हमने कसरा दे देना, नुसीरा। जैसे नसरा नसरा नसरु था, बिल्कुल ऐसे ही नुसीरा नुसीरा नुसीरु है, और आखिर तक बिल्कुल वैसे के सीगे हैं। लेकिन सबसे पहले आपने सिर्फ मारूफ को याद करना है, जब ये अच्छे से याद हो जाए फिर मजहूल की तरफ आना है। नुसीरा का मतलब है वो एक मर्द मारा गया, वो एक मर्द मदद किया गया, नुसीरा वो दो मर्द मदद किए गए,
और नुसीरु वो ज्यादा मर्द मदद किए गए। इस तरह करके सारी गर्दान का आपको तर्जमा अब कर लेंगे इंशाल्लाह। नुसीरा नुसीरा नुसीरु नुसीरत नुसीरता नुसीरना नुसीरता नुसीरतुमा नुसीरतुम नुसीरति नुसीरतुमा नुसीरतुन्ना नुसीरतु नुसीरना। अच्छा जी, ये आपने मारूफ और मजहूल अगर याद कर लिया तो फिर मनफी मारूफ मनफी मजहूल ये भी दो आपको याद हो जाएंगी। अच्छा ये समझिए, अगर यूं कर लें, सबसे पहले आपने मारूफ याद करना है, उसके बाद मनफी मारूफ याद करना है। यहां मैं एक लिख देता हूं और यहां दो लिख देता हूं, यानी सबसे पहले मारूफ की गर्दान आपने याद करनी है, फिर मनफी मारूफ की याद करनी है। नसर है मारूफ की गर्दान, इसके शुरू में आपने बस मा लगा देना है, मा नसरा, यानी इसके शुरू में आपने मा लगा देना है तो मनफी मारूफ बन जाएगा। मा नसरा, उस एक मर्द ने मदद नहीं की, इसमें नहीं वाला तर्जमा भी आ जाएगा। तो नसरा वाली गर्दान आपको याद है तो दूसरा स्टेप जो है मनफी मारूफ का वो भी आपको याद हो जाएगी। शुरू में बस मा लगाना है, मा नसरा मा नसरा मा नसरु मा नसरत मा नसरता मा नसरना मा नसरत मा नसरतुमा मा नसरतुम मा नसरती मा नसरतुमा मा नसरतुन्ना मा नसरतुमा नसरना, याद हो गई जी। इसके बाद तीसरा स्टेप जो होगा वो मजहूल का होगा, यहाँ मैं तीन लिख रहा हूँ। ये जब आपको याद होगी नुसीरा वाली, उसके बाद मनफी मजहूल की तरफ आप आए, ये चौथा हो गया। जब आपने नुसीरा याद कर ली है उसके शुरू में मा लगाना कोई मुश्किल तो नहीं है, मानुसिरा मानुसिरा मानुसिरु मानुसिरत मानुसिरता मानुसिरना मानुसिरता मानुसिरतुमा मानुसिरतु मानुसिरति मानुसिरतुमा मानुसिरतुन्ना मानुसिरतु मानुसिरना। तो ये सारी गर्दान जो आपने एक सांस में सारी पढ़नी है इंशाल्लाह। तो ये आपको अगर याद हो गई इंशाल्लाह जरूर होंगी। ये किताब तलबा तालिबात इसको बहुत ज़्यादा मुश्किल तसव्वुर करते हैं, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अगर मुश्किल लगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई है अल्लाहुम्मा ला सहला वाली, वो आपने दुआ पढ़ लेनी है, अल्लाह ताला इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा आसानी पैदा कर देगा। रब्बी शराहली सदरी वयस्सिरली अमरी, ये भी दुआ कीजिए। तो ये फ़ेल माजी जो है ना, आज के सबक में आपने जो फ़ेल माजी है इसको जो है आपने याद करना है। इसी पर हम अपने सबक का इख्तिताम करते हैं इंशाल्लाह। ये गर्दाने आप चार याद करें, फिर इंशाल्लाह फ़ेल मुज़ारे के लिए दोबारा मुलाकात करेंगे। सुबहानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।